So we are on physics chapter 1, measurement and experimentation, and today's topic is screw gauge. So it is also known as micrometer because the precision of this instrument is equal to 1 micrometer. So what is micrometer? Let's take one recap. So 1 micrometer is equal to 10 raised to minus 6 meter. So this instrument, that is micrometer screw gauge, can measure up to an accuracy of 10 raised to minus 6 meter. Now you must be wondering, what is 10 raised to minus 6 meter equal to centimeter or millimeter? Let's find it out. Now see, 1 micrometer is 10 raised to minus 6 meter, and we can convert meter into centimeter by multiplying it by 10 raised to 2, right? So 1 micrometer can also be written as 10 raised to minus 6 multiplied by 10 raised to 2 centimeter, right? So I'm converting meter into centimeter. So 1 micrometer is essentially 10 raised to minus 4 centimeter. Now if you want to convert this further down into millimeter level, you can do that. So 1 micrometer is equal to 10 raised to minus 4 multiplied by 10 millimeter. So to convert from centimeter to millimeter, I multiplied by 10. So this becomes 10 raised to minus 3 millimeter. So a micrometer screw gauge measures up to 10 raised to minus 3 millimeter, which is 0.001 millimeter or 0.0001 centimeter. So this is the level of accuracy using screw gauge, what you get. So you remember that using your normal vernier calipers, you could measure lengths like 3.53 centimeter. That is correct up to 2 places of decimal of a centimeter. Here you can measure up to 4 places of decimal, 3 or 4 places of decimal, depends upon how accurate your screw gauge is, or what kind of divisions on both the scales of screw gauge are given. You can measure up to 4 places of decimal of a centimeter using a screw gauge. So it is much more accurate than a vernier caliper. Right? Let's understand how we can do these measurements with the help of a micrometer screw gauge. See, a screw gauge is also known as a micrometer, is a precision instrument used for measuring the diameter of an object such as wires or thickness of a paper with an accuracy of 0.001 centimeter. So what they have given over here is up to 3 places of decimals of a centimeter. But it can also go up to 4 decimal places depending upon how many divisions are there on the main scale and on the circular scale. So we will find out the least count of a screw gauge, and then we can decide that how accurate the screw gauge is. It can be, its accuracy can be changed according to the different requirements. Screw gauge is also used in telescopes or microscopes to measure apparent diameter of celestial bodies or microscopic objects, and the least count of the screw gauge is used in this instrument is equal to 1 micrometer, which I just showed you, 1 micrometer. So remember, in microscopes or telescopes, the screw gauge which is used to measure the diameter of celestial, apparent diameter of celestial bodies or microscopic objects, has the least count of 1 micrometer, hence the name micrometer. The first ever used screw gauge was invented by William
Gascoigne, Gascoigne, I'm sorry, not Gascoigne, Gascoigne. I'm hearing this name for the first time. See, that's the difference between your textbook and this textbook. This textbook also gives you name of the inventor. Your textbook does not. No need to remember it, but good for your knowledge. I'm reading this name for the first time. No one ever taught me, not in any textbook or in my college. No one ever told me the name of the discoverer of screw gauge. And I also didn't have that curiosity to find the name out. But here you go. The information is in front of you. So William Gascoigne was the inventor of screw gauge in 17th century. And he invented screw gauge as an enhancement of vernier calipers. So after Pierre Vernier, who discovered vernier calipers, William Gascoigne invented micrometer screw gauge to measure the objects more accurately, with more accuracy, with a accuracy of up to 1 micrometer. Right? Let's go ahead. That's the introduction to screw gauge. Now, screw gauge, the anatomy of screw gauge, you can say, what is it made up of? So first is the frame. It consists of a U-shaped thick and heavy frame made of metal that is attached to a hollow cylindrical sleeve or tube at one end. Okay, so here you see a U-shaped frame. At one end, at this end, it is attached to a sleeve, hollow cylindrical tube, which is known as sleeve. Okay. The hollow tube has uniformly threaded nut inside it. So inside this hollow tube is a uniformly threaded nut. Through the nut, a screw is inserted, which is connected with this hollow tube, and it is controlled by this ratchet over here. This ratchet is kind of a handle which you can turn, which controls the movement of the screw. So the screw moves in or out depending upon which direction you are turning the ratchet. So if you turn the ratchet, the screw will move forward and backward through the nut, which is threaded, which passes through the sleeve, which is a circular tube, cylindrical tube. A long stud. Stud means a screw with a plane face is fitted into this nut. So this face they are talking about, this is a plane face. So this stud is inserted into this tube and passes through the nut. This stud is known as spindle. So we'll call this screw or stud as a spindle. Exactly on the opposite side of this nut and on the other end of the U-shaped frame, a smaller stud with a plane face is attached. So here there is a small stud attached, which is not free to move. It is fixed, this stud A, on the other end of the U-tube. And that stud, that end fixed stud is known as anvil. The movable end is known as screw. This stud is known as spindle. Exactly on the opposite side of this nut and on the other end of U-shaped frame, a smaller stud with plane faces attached. This stud is known as anvil. Faces of both the studs are exactly parallel to each other. So what happens is when you rotate the ratchet, this screw or spindle will move through the nut or the cylinder, and finally they both will come in contact with each other. Okay, I will show you the animation also of the same thing. The anvil is the fixed part of this device, where a spindle moves as and when the head is moved. Head, they are talking about head. So the head over here, they have not written where is head. This is the head, you can say, this part, or the ratchet. Depending where you are holding the screw gauge, you can turn either the head or the ratchet. The
spindle or the screw is going to move back and forth if you turn the head or the ratchet. Sleeve or barrel. The barrel or sleeve connects the frame to the cylindrical tube. It is a non-movable part and it has scale inscribed over it. Okay, so the barrel or sleeve is this part. This is the part they are talking about. So barrel or sleeve remains stationary and this circular hollow cylinder or thimble moves over this sleeve. The thimble moves front and back over this sleeve. And with this thimble, the screw also moves. But this sleeve remains stationary. This sleeve remains stationary. Remember that. So on this sleeve, there is a scale inscribed over it, which is known as main scale of the device. You remember the main scale of vernier calipers? It was fixed, right? And the movable scale, that is your vernier scale, moved on the fixed scale. Here also there is a fixed scale. This is the fixed scale on the sleeve, and that is known as the main scale. And circular scale is on hollow cylinder or thimble. That is your vernier scale. Vernier scale in screw gauge is known as circular scale, and main scale in screw gauge is known as main scale only, but it is on the sleeve, which is fixed. Moreover, it also carries most important part of the screw gauge, that is the screw. It carries means inside this main scale is the screw. The screw passes through the main scale. Main scale does not move, but it is hollow, and inside the main scale there is a nut which is threaded, and through that nut the screw is inserted. So the screw is inserted into this hollow part using the ratchet. So ratchet and the hollow cylinder are responsible for moving the screw inside and outside. Ratchet and hollow cylinder, they both turn and move the screw, whereas this main scale or sleeve remains stationary and the screw moves. I will show you the animation. I will also send you the video. You can check in the group. The video must be there right now. So you can see the video and you can figure out how this works actually. The screw is the heart of the micrometer and it is located inside the barrel. The screw converts small dimension into measurable distance using a scale. Please take the notes of these things. These are very important, parts they have discussed. Screw is the heart of the micrometer. It is located inside the barrel and screw converts small dimension into measurable distance using a scale. How does that happen? That we will see while we understand the working of screw gauge. Thimble or head is the end of the cylindrical tube and is turned to move and adjust the spindle. Spindle, or that is the end of the screw. Now don't be confused with all these names. See, spindle is the flat part of the screw itself. So spindle and screw are not two different things. The end of flat face of the screw is known as spindle. Okay. Nut is the hole, which is the threaded end of the U-shaped frame through which this screw is inserted. So nut is a part of U-shaped frame. Then main scale, it is inscribed on the sleeve, right? Circular scale is part of hollow cylinder, which is also known as thimble or head. Okay, ratchet is one more important part which is connected with hollow cylinder and also responsible for moving the screw back and forth. Anvil is part of fixed end of the spindle. So spindle has two parts. You can say one part is over here, B, and one part is over here. They both are known as spindle because they both have flat faces. But this part of spindle is basically connected to anvil, or it is known as anvil. And this part of spindle, B, is known as screw.
So they are all are connected things, okay? And some of them have two names, so you don't must not get confused. So thimble carries vernier or secondary scale. It is also known as head scale or circular scale. So this thimble carries vernier scale, which is also known as circular scale, or it is also known as head scale. Okay, when thimble is turned, ratchet is turned, what happens is the circular scale also turns, and when the circular scale turns, it moves back and forth over the main scale. Okay, we'll see that in the other video of working of micrometer screw gauge. Ratchet, this is not ratchet, okay, it is ratchet, T is silent. A ratchet is provided at the end of the tube to rotate the screw. It is attached to the thimble by a spring. Okay, so ratchet is provided at the end of the tube. Which tube they are talking about? They are talking about this cylindrical tube, this sleeve. At the end of the sleeve, there is this ratchet which turns the thimble as well as the screw, as well as it has a spring which is connected with thimble. A ratchet helps in holding the given object between anvil and the spindle. So if you put any object here, suppose if you put a sphere, so ratchet helps in holding the sphere or an object gently between anvil and spindle. It is a kind of limiting device that helps, that applies a pressure by slipping at a predetermined force, and thus prevents the spindle from moving further. See, it is possible that if you go on turning the circular scale, okay, and tightening the screw against the anvil, and if there is an object in between, if it's possible that if you tight it too much, then the screw gets damaged, or the nut, the threading inside the nut gets damaged. So you should always prevent over tightening the screw gauge. You might have also observed in other mechanical aspects where screw gauge is used, like your furniture. A screw, okay? In your furniture, wherever there are screws, and if you tighten those screws too much, then the threads, they get, due to wear and tear, they get worn out and the screw becomes loose, and it turns in its own position. So it is not possible to tighten this screw further, right? Since we cannot tighten this screw further, it is useless now. So it happens with our furniture, with other mechanical devices which we use, in which there are screws. So in screw gauge also there is the same problem. If you tighten this screw too much against an object or against anvil also, what happens is those threads which you see are pressurized and they get worn off. When they get worn off, the screw becomes useless. So you should not tighten the screw too much. For that, always remember that you should hold the screw gauge from ratchet. If you hold the screw gauge from ratchet and then you tighten it, what happens is you are not applying a lot of pressure, because ratchet is connected with the hollow cylinder or the cylindrical tube with the help of a spring. So spring will allow the overturning or over tightening of the screw. So ratchet is always, it is a safety device. It prevents the spindle from moving further if extra force is applied. Remember that. So we have discussed all the small parts of a screw gauge in detail with their functions, right? So see, in this table they have given the main parts and functions of the main parts of a screw gauge. You should pause the video and note down these. Keep it in mind, because these details will be asked in theoretical questions. You should answer according to the functions which are given here, right? In the textbook language. You don't use your own language in physics. Use textbook terminology to answer, otherwise you will not get marks. No matter how much you argue that your answer is right, you will not get marks, because they need textbook language or textbook terminology, specifically in physics, because it's a technical subject.
One more thing. One of the student in your class, Swamini, she gave me a 3D model of how to, you know, check on these objects. So I searched, and thank you for showing me this, because I was really confused how to show you how this devices works. So I showed you one. I gave you one video on which the working of vernier calipers was based. And today I'm going to show you how a screw gauge works using this small model which you see in front of you right now. See this? So here the screw gauge is, if you see this bottom part, the screw gauge is completely closed. That means the spindle and the anvil both are in contact with each other. So what do you see on the main scale? If you see the main scale over here, just look at the what can we say? Just look at the zero of the main scale. Can you see the zero? You can barely see a dark line of zero, and zero, the number zero is visible exactly half. So that's where your main scale, that's how your main scale is visible when the screw is completely tightened across the spindle is tightened across the anvil. Now we'll open the screw. Let's see. Let's open the screw. See, I'm turning the screw. So this is a 3D model. You can also use it. I can give you this link in the group. You can also use it. See, the screw is opening up, and see what is happening with the main scale. Now the main scale is slowly visible, and see what is happening with the circular scale. The circular scale is turning. So what I'm doing is I'm turning the ratchet, and this is the circular, your thimble. So you can either turn the thimble or you can either turn your ratchet. What will happen is your cylindrical tube will turn, and it will turn the screw, and the screw will open up, right? So this is how it opens up. If you want to close this, you can just close it. I'm sorry about that. Okay, see, now it is closing. Correct? So when it closes, what happens is the thimble turns in clockwise direction, and the screw comes towards the anvil. And a point will come when anvil and the spindle will be in contact. So you should now, okay, I just want this much to be open. Now I'll put an object in between the anvil and the spindle, and I will tighten it further, maybe a little bit. Okay, that's it. Now the object is placed between anvil and the spindle, and I will take the reading, and I will tell you what is the measurement, what is the diameter or thickness or whatever it is. So this is how it works. Okay, now I will, again, one more video will be shared in the group where you can actually see the physical screw gauge and it's working, so your confusions are cleared. Now this is okay, this is all theory which we were actually discussing. Theory is okay, important, but until and unless you understand the function with help of an example, you should know how to take measurement with the help of a screw gauge. Until then, the topic is incomplete. So the next thing, we are coming on application of screw gauge, that is the principle of screw gauge. So what is the principle of screw gauge? The basic principle of a screw gauge, please note it down, is to amplify small distances. Amplify means magnify, that are too small to measure directly. Directly means with the help of a scale, into large rotations of the screw that are big enough to read from a scale. So what does a screw gauge do? Screw gauge amplifies or magnifies very small distances into large rotations of screw that are big enough to notice and read from a scale. So which scales are used to do this? Two scales, circular scale and main scale. A screw has threads on it at equal intervals of length. Have you ever seen a screw? A screw has threads on it.
Let me bring in a picture of a screw, and then we'll understand what is the meaning of those thread. Okay, then we'll understand it properly. Do they have this? No, they don't have it. Okay, so I'll bring in a picture of a screw and I'll explain it better with that help, with the help of that picture. Wait. Okay, look at this picture over here. So you see a screw. I will just make this picture a little bigger so you can see it better. Okay, so you can see a screw and there are threads on the screw. Are you familiar with a screw? Have you ever seen a screw, held it in your hands? Have you seen the threads on the screw? You see, do you know the difference between a nail and a screw? Nail is flat, right? What do? You hammer it into the object, a wall or a wood or anywhere. But what do you do with a screw? So you basically take the screw, hold it against any object in which you want to put it in, and then take a screwdriver and turn the screwdriver in clockwise direction. When you turn the clockwise screwdriver in the clockwise direction, this screw also turns. It also turns. It also rotates, right? So when the screw rotates, it actually moves in the forward direction. It moves in the forward direction. So by rotating the screw, you can actually move it in forward or backward direction. Depends on which direction you are rotating. So how much forward or backward does it move in one rotation? That is what we are going to learn today, and that is related very closely with your today's topic, that is screw gauge. Without this knowledge, you cannot understand the principle of screw gauge. So this distance, do you see this distance? This distance is the least distance, or you can say the exact distance between two threads. This, you see this tapered part, these all tapered part, they are the threads, and the distance between two consecutive threads is nothing but pitch, P-I-T-C-H, pitch. Okay, so this is what we have to learn first before understanding the function of screw gauge. Otherwise, it is just useless. If you don't understand pitch, it is useless. Then why you are studying screw gauge? So pitch is the least distance, or you can say the distance between two consecutive threads on a screw, and how it is related with the rotation of screw. So if you do one complete rotation of screw, if you do one complete rotation of screw, the screw moves in forward or backward, that is lateral direction by a distance which is equal to its pitch. So agar maine screw ko rotate kiya clockwise direction mein ya anti clockwise direction mein, to kya hoga? The screw will move back or forth by how much distance? If you rotate the screw by one complete rotation, the screw will move ahead or backward by how much distance? By the distance which is equal to its pitch. So pitch kya hai? Pitch is the least lateral distance which is covered by screw in forward or backward direction when you move or rotate the screw by one complete clockwise or anti-clockwise rotation. Now you understand what is a screw and how does it work and what is a pitch. Abhi iska ek animation maine dhunda hai, wo bhi dekh lo. Ye dekho. Look at this animation in front of you. Ab yahan pe kya ho raha hai? This part is turned. Theek hai? It is turned in clockwise direction, then in anti-clockwise direction. Ye abhi clockwise ho raha hai. अभी एंटी क्लॉकवाइज हो रहा है. जब क्लॉकवाइज टर्न करते हैं इसको क्या हो रहा है? दिस थिंग इज दिस थ्रेड्स आर मूविंग अहेड. सो दिस इज हाउ स्क्रू वर्क्स. एंड जस्ट नोटिस हाउ मच इज द थ्रेड मूविंग अहेड. थ्रेड इज मूविंग अहेड बाय वन थ्रेड इज मूविंग अहेड ऑन वन रोटेशन. दैट इज डिस्टेंस कवर्ड बाय द स्क्रू, लैटरल डिस्टेंस कवर्ड बाय द स्क्रू on one complete rotation is known as its pitch, the distance between its two consecutive threads. ठीक है, ये pitch समझ में आ गया. अब हम लोग आगे बढ़ सकते हैं. Okay, so when its head is rotated, it moves linearly along the axis. ये clear है. जब इसके head को rotate करते हैं हम लोग,
it moves, when the head is rotated, it moves linearly along the axis. Along the axis matlab, linear matlab, ye forward ya backward direction jo hai, that is along the axis, linear. This is linear direction. ठीक है. The distance covered by the screw in one round of rotation is equal to the distance between the two consecutive threads on it, जो मैंने अभी बताया, and it is known as the pitch of the screw. Please note down this definition. The distance covered by the screw in one round of rotation is equal to the distance between two consecutive threads on it and is known as the pitch of the screw gauge. The pitch of the screw is generally of 1 mm or 0.5 mm. तो पिच तो तुम्हें देंगे, ठीक है. पिच तुम्हें क्वेश्चन में या फिर न्यूमेरिकल में तो देंगे ही देंगे, बिकॉज पिच तो तुम ढूंढ नहीं सकते. पिच का कोई फॉर्मूला नहीं होता. पिच जनरली 1 mm या 0.5 mm होता है. जितना छोटा पिच होगा उतना छोटा लीस्ट काउंट और उतनी एक्यूरेसी ज्यादा. स्मॉलर द पिच ग्रेटर the accuracy of the screw gauge, smaller will be the least count and more accurate measurement you can make with the screw gauge. But pitch will always be provided in the question. Pitch cannot be, they will not ask you to find pitch with the help of a formula. There is no formula for pitch. Pitch has to be measured directly with help of some instruments. And you are not going to measure pitch with any instrument in class 9. That is done in engineering. So in class 9, when we are talking about pitch, they will give you the pitch in the question. So don't worry about it. The head of the screw is usually graduated in 50 or 100 equal divisions along its circumference and is known as circular or head scale. तो ये जो circular or head scale होती है, इस पे या तो 50 divisions होते हैं, 50 divisions, या तो 100 divisions होते हैं, depending upon के कितना एक्यूरेसी ज्यादा चाहिए. ठीक है. देखो एक बात नोट कर लो, यहां पे बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं. ग्रेटर द पिच, आई एम सॉरी उल्टा लिखा मैंने, लेसर द पिच. ठीक है, लेसर द पिच, लेसर विल बी द लीस्ट काउंट एंड ग्रेटर विल बी द एक्यूरेसी ऑफ मेजरमेंट ऑफ स्क्रू गेज. मतलब पिच और लीस्ट काउंट जितना छोटा, पिच जितना छोटा उतना लीस्ट काउंट छोटा, लीस्ट काउंट जितना छोटा एक्यूरेसी ज्यादा. एक ये बात याद रखना. दूसरी बात, ग्रेटर द नंबर ऑफ डिविजन्स ऑन सर्कुलर स्केल, सर्कुलर स्केल मतलब वर्नियर स्केल, सर्कुलर स्केल पे नंबर ऑफ डिविजन्स जितने ज्यादा उतना लीस्ट काउंट कम और उतनी एक्यूरेसी ज्यादा. ठीक है, जितना सर्कुलर स्केल पे ज्यादा डिविजन्स होंगे उतना लीस्ट काउंट कम हो जाएगा. तो सर्कुलर स्केल कहां पे, ये रहा, ये वाला सर्कुलर स्केल है, ये मैं बताता हूं यहां पे, ये वाला सर्कुलर स्केल है. इस पे 50 या 100 डिविजन होंगे, तो 50 डिविजन वाला स्क्रू, 50 डिविजन वाला सर्कुलर स्केल वाला स्क्रू गेज ज्यादा एक्यूरेट होगा या 100 डिविजन वाला? ऑफ कोर्स 100 डिवीजन वाला. जितने ज्यादा डिवीजन होंगे सर्कुलर स्केल पे उतना ज्यादा एक्यूरेट मेजरमेंट हम लोग ले पाएंगे उस स्क्रू गेज से. ठीक है, और दूसरा किस पे डिपेंड करता है? पिच पे. पिच यहां पे दिख रही है तुम्हें, देखो ये सब छोटे छोटे थ्रेड्स है ना, ये दो थ्रेड के बीच का जो डिस्टेंस है दैट इज पिच. ठीक है, पिच जितनी छोटी, मतलब दो थ्रेड जितने पास पास रहेंगे उतना स्क्रू गेज ज्यादा एक्यूरेट रीडिंग देगा हमें. ठीक है, पिच जितना छोटा लीस्ट काउंट उतना ही छोटा और एक्यूरेसी उतनी ज्यादा. ठीक है, तो प्लीज ये नोट कर लेना, ये वाला, ये एग्जैक्टली ये चीज नोट कर लेना. ये सब मैं टेक्निकल एस्पेक्ट बता रहा हूं तुम्हें. आई एम शेयरिंग ऑल द डिटेल्स विच नोबडी विल टॉक अबाउट बिकॉज एवरी ब्लडी टीचर इज इंटरेस्टेड इन योर शिटी टेक्स्ट बुक थिंग्स. दे नेवर वॉन्ट टू स्टेप आउट ऑफ द टेक्स्ट बुक. उनको लगता है अरे नाइन्थ स्टैंडर्ड के बच्चे हैं, इसको क्या समझ में आएगा. लेकिन अगर तुम्हारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के बच्चों में उतना दिमाग है कि वो स्क्रू गेज समझ सकते हैं, तुम अपने आईसीएसई के सिलेबस में अगर स्क्रू गेज डाल रहे हो और तुम इतनी डिटेल में जाके पिच और ये लीस्ट काउंट का क्या रिलेशन है उस पर बात नहीं कर पा रहे हो,
तो कोई फायदा नहीं। थियरी में सिर्फ मार्क्स स्कोर करना एग्जाम में, वो इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर तुम इसमें अंदर घुसे नहीं है और तुम समझे नहीं डिटेल में कि कैसे कैसे काम करता है, ये क्या होता है पिच, ये थ्रेड का क्या काम है, स्क्रू कैसे काम करता है, स्क्रू को हाथ में लेके अगर तुमने फील नहीं किया इसको टर्न करते हैं तो देखो आगे बढ़ता है, ये सब अगर फील नहीं किया तो फिजिक्स सीखने का कोई फायदा नहीं है, ये याद रख लो। ठीक है, सिर्फ थियरी और क्वेश्चन आंसर रट्टा मार के चले गए और बस मार्क्स लेके आए गए 60, 70, 80 में से, और माँ बाप खुश हो गए, खुश हो गए, वाह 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 मेरा बेटा बहुत महान, घंटा कुछ नहीं उखाड़ा तुमने, समझ लेना ये बात। मेरी लैंग्वेज ऐसी ही है क्योंकि मुझे फ्रस्ट्रेशन आता है ये एजुकेशन सिस्टम को देख के, तुम्हारा दिमाग ना भ्रष्ट करते हैं ये लोग, बिकॉज दे डोंट टेल यू द डिटेल्स विच आर नेसेसरी मैन, एंड आई गेट फ्रस्ट्रेशन लुकिंग एट दैट। ठीक है, सो आई होप कि तुम्हें ये पूरा कॉन्सेप्ट समझ में आया है। ठीक है, सबसे पहले मैं फिर से तुम्हारा रिवीजन करवा रहा हूँ। ये देखो मुझे क्यों टाइम लग रहा है चैप्टर खत्म करने में, क्योंकि ये सब टेक्निकल एस्पेक्ट्स हैं। अगर ये सब नॉर्मल डे टू डे छोटा मोटा चीजें समझाना होता तो होता हूँ कैसे भी समझ सकते हैं, लेकिन ये टेक्निकल एस्पेक्ट को ना बहुत अलग अलग पर्सपेक्टिव से अलग अलग क्वेश्चन पूछ के देखना पड़ता है। तो सबसे पहले डिड यू अंडरस्टैंड कि स्क्रू गेज क्या होता है, कैसे बना होता है? मैंने उसका वीडियो भी डाला है, तुम वो वाला वीडियो भी देख सकते हो जिसमें यूट्यूब में कोई एक रैंडम वीडियो है जिसमें वो लोग ने वर्किंग ऑफ स्क्रू गेज दिखाया है, वो तुम्हारे ग्रुप में है, प्लीज देख लो। ठीक है, तो स्क्रू गेज कैसा दिखता है, हाथ में पकड़ने से कैसे काम करता है, कैसे सर्कुलर स्केल या रैचेट को घुमाने से स्क्रू आगे पीछे जाता है, स्क्रू गेज के पार्ट्स क्या है, डिटेल में बताया मैंने एक एक पार्ट। ठीक है, हमने डिस्कस किया इसको, एनिमेशन भी देख लिया भाई स्क्रू गेज का क्या है, सबसे पार्ट के सबके यूज भी देख लिया, फिर प्रिंसिपल पे आ गए हम लोग। तो प्रिंसिपल क्या है, प्रिंसिपल यही है कि स्क्रू गेज क्या करता है, मैग्निफाई करता है, एम्पलीफाई करता है, किसको एम्पलीफाई करता है, स्मॉल डिस्टेंसेस को, विच आर वेरी डिफिकल्ट टू मेजर डायरेक्टली, सो इट कन्वर्ट दो स्मॉल डिस्टेंसेज इंटू लार्ज रोटेशन ऑफ अ स्क्रू। इफ यू वॉन्ट टू मेक द रोटेशन मच लार्जर, वॉट यू हैव टू डू, यू हैव टू डिक्रीज द पिच, पिच कम करोगे रोटेशन और लंबे हो जाएंगे, जितने बड़े रोटेशन उतना एक्यूरेसी स्क्रू गेज का ज्यादा, और उतने छोटे मेजरमेंट तुम इजीली ले सकते हो, राइट? तो हमने पिच का डेफिनेशन पढ़ा, पिच क्या है, लीनियर डिस्टेंस कवर्ड बाय द स्क्रू इन वन राउंड ऑफ रोटेशन, राइट? एंड जनरली पिच कितना होता है, 1 mm या 0.5 mm। ठीक है, तो ये तुम्हारा स्क्रू गेज का पिच हो गया। अच्छा, हेड में 50 या 100 डिविजन होते हैं, ये भी हमने देखा, सर्कुलर हेड, और मैंने तुम्हें पिच और सर्कुलर हेड का रिलेशन बताया, किसके साथ बताया मैंने पिच और सर्कुलर हेड का रिलेशन, लीस्ट काउंट के साथ, पिच और नंबर ऑफ डिविजन ऑन सर्कुलर स्केल का लीस्ट काउंट के साथ डिविजन बताया, जितना पिच कम उतना लीस्ट काउंट कम उतनी एक्यूरेसी ज्यादा, जितने नंबर ऑफ डिविजन ऑन सर्कुलर स्केल ज्यादा उतना लीस्ट काउंट कम और उतनी एक्यूरेसी ज्यादा। तो ज्यादा एक्यूरेट स्क्रू गेज कैसे चूज करना चाहिए, मार्केट में तो हजार टाइप के स्क्रू गेज अवेलेबल है यार, तुम कौन सा खरीदोगे, तो वो डिपेंड करता है कि तुम्हें मेजरमेंट किसका करना है, तुम्हें एक सबसे थिन बटर पेपर की थिकनेस को मेजर करना है, एक्यूरेटली मेजर करना है, करेक्ट अप टू 4 places ऑफ डेसिमल, मतलब करेक्ट अप टू अ माइक्रोमीटर मेजर करना है तुम्हें, एक बटर पेपर बहुत थिन पेपर होता है, टिश्यू पेपर की थिकनेस को मेजर करना है बहुत ज्यादा एक्यूरेसी के साथ, तो फिर तुम ज्यादा लीस्ट काउंट सॉरी ज्यादा एक्यूरेसी वाला स्क्रू गेज लो जिसमें लीस्ट काउंट कम हो, जिसकी पिच कम हो और जिसके नंबर ऑफ डिविजन ऑन सर्कुलर स्केल ज्यादा हो। ठीक है, तो तुम्हें वो काम आएगा, डिपेंड करता है तुम्हें क्या मेजर करना है, कितनी एक्यूरेसी तक मेजर करना है उसके हिसाब से तुम लो। पिच ऑफ अ स्क्रू गेज इज डिफाइंड एज द डिस्टेंस मूव्ड बाय द स्क्रू ऑन द मेन स्केल इन वन कंप्लीट रोटेशन ऑफ इट्स हेड अलोंग इट्स एक्सिस। ये पिच का और एक डेफिनेशन, एक्चुअल डेफिनेशन, टेक्निकल डेफिनेशन दिया है, लिख लो इसको, नोट कर लो। तुम देखोगे ये बुक की डेफिनेशन और तुम्हारे बुक की डेफिनेशन में ऐसा 19 बेस का फर्क है, 19 बेस मतलब थोड़ा बहुत फर्क है, ज्यादा नहीं। तो तुम दोनों डेफिनेशन लिख सकते हो, दोनों टेक्निकली साउंड डेफिनेशन है, मैं मेरे नॉलेज से बता रहा हूं। ठीक है, मैं वो किताबी कीड़ा नहीं,
मैं देखता हूँ, मैं अपने पर्सपेक्टिव से देखता हूँ कि भाई ये डेफिनेशन प्रॉपर डेफिनेशन से मैच कर रहा है कि नहीं। अगर मैच कर रहा है, टेक्निकली साउंड है, कोई भी पॉइंट मिसिंग नहीं है, तो करेगा, ये भी डेफिनेशन चलेगा। तो जरूरी नहीं है कि वर्ड टू वर्ड होना चाहिए, हाँ, लेकिन टेक्निकल टर्म्स मिस नहीं होनी चाहिए डेफिनेशन में। ठीक है, तो ये पिच की डेफिनेशन हो गई। अब लीस्ट काउंट पे आते हैं। स्क्रू गेज एक्सप्लेन करने में ही मेरा टाइम चला गया अभी तक। ठीक है, कितना टाइम गया बताता हूँ मैं। 40 मिनट्स चले गए मेरे, 40 मिनट सिर्फ स्क्रू गेज को एक्सप्लेन करने में गए। मुझे लगता है 40 मिनट्स में तो ये पार्ट पूरा उड़ा दिया होगा टीचर ने स्कूल में। तो बहुत अजीब है यार। आई एम डिस्पाइज्ड बाई दिस पीपल यार। साले नौकरी करते हैं बस पगार के लिए, क्या पता नहीं ये लोग चीटिंग कर रहे हैं यार अपनी लाइफ के साथ और बच्चों की लाइफ के साथ। आई हेट ब्लडी दिस आइडिया एंड एटीट्यूड ऑफ टीचर्स। कुल्लम कुल्ला बोल रहा हूँ मैं, यूट्यूब पे चैलेंज कर रहा हूँ उनको, तुमने ठीक से पढ़ा है कि नहीं, अपने आप से पूछो ये साले। चलो, लीस्ट काउंट ऑफ स्क्रू गेज। आई एम सॉरी यार, मैं मेरा दिमाग कभी कभी खराब हो जाता है ये सब। मैं जब पढ़ता हूँ ना ये टेक्निकल चीजें, और जब मुझे समझ में आता है कि बच्चे को कुछ भी नहीं आता, मतलब ये पहला क्वेश्चन तो आता है टीचर की कैपेबिलिटी के ऊपर। अगर मेरे क्लास में भी बैठ के ना बहुत बच्चे नहीं सीख पाते, लेकिन इसके अंदर घुसना चाहिए, या क्या मेरे में प्रॉब्लम है या बच्चे में प्रॉब्लम है। तो अगर मेरे में प्रॉब्लम है तो मैं सुधारूंगा मेरा प्रॉब्लम, पहले पहले मैं अच्छे से पढ़ाने की कोशिश करूंगा। और अगर मैंने इतने अच्छे से डिटेल में जाके पढ़ाया और फिर भी नहीं समझ में आ रहा है, तो सामने वाले के दिमाग में सिर्फ गोबर भरा हुआ है। फिर उसको पढ़ने की कोई इच्छा नहीं है, वो टाइम पास कर रहा है बस क्लास में बैठ के या वीडियो देख के। तो पहले डिसाइड कर लेते हैं प्रॉब्लम किधर। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। लीस्ट काउंट ऑफ अ स्क्रू गेज क्या होता है? लीस्ट काउंट, लीस्ट काउंट ऑफ अ स्क्रू गेज इज द डिस्टेंस मूव्ड बाय द स्क्रू ऑन द मेन स्केल और सर्कुलर स्केल ऑन रोटेटिंग इट बाय 1 डिवीजन। लीस्ट काउंट क्या होता है स्क्रू गेज का? इज द डिस्टेंस मूव्ड बाय द स्क्रू ऑन मेन स्केल और सर्कुलर स्केल ऑन रोटेटिंग इट बाय 1 डिवीजन। इफ पिच ऑफ द स्क्रू इज 1 mm एंड इट हैज 100 डिवीजन ऑन इट्स हेड। पिच क्या होती है? पिच मैंने बताया था तुम्हें, पिच क्या होता है? पिच इज द डिस्टेंस मूव्ड, लीनियर डिस्टेंस मूव्ड बाय द स्क्रू ऑन 1 कंप्लीट रोटेशन ऑफ स्क्रू। ठीक है, तो पिच भी है पिक्चर में, पिच भी है हमारे सीन में। और क्या है? डिविजन्स ऑन सर्कुलर स्केल और हेड। कितने डिविजन है? 100। फॉर एग्जाम्पल मान लो कि पिच 1 mm है और वो सर्कुलर स्केल पे 100 डिविजन है। तो स्क्रू क्या करता है पता है? अगर तुमने 100 डिविजन मूव किया तो स्क्रू 1 mm आगे जाता है। बिल्कुल सही है, स्क्रू को 1 रोटेशन मतलब 100 डिविजन से जब मूव किया, तो स्क्रूव को जब 100 रोटेशन 100 डिविजन से रोटेट किया, ये रोटेशन, ठीक है, तो स्क्रू ने क्या किया? 1 mm का डिस्टेंस आगे बढ़ा। दस ऑन रोटेशन ऑफ 1 डिविजन ऑफ सर्कुलर स्केल द डिस्टेंस मूव्ड बाय स्क्रू इज 1 mm, दैट इज 1 mm बाय 100, दैट इज 0.01 mm। मतलब क्या बता रहे हैं लोग? दे आर सेइंग दैट अगर तुम स्क्रू को 100 डिविजन से रोटेट करते हो तो स्क्रू 1 mm से आगे जाता है। तो अगर तुम 1 डिविजन से रोटेट करोगे तो स्क्रू कितना आगे जाएगा? 1/100 mm, दैट इज 0.01 mm और 0.001 mm, 0.001 सेंटीमीटर। सो दिस इज द मिनिमम डिस्टेंस दैट कैन बी मेजर्ड विद मैक्सिमम एक्यूरेसी ऑन द स्क्रू गेज एंड इट इज द लीस्ट काउंट ऑफ स्क्रू गेज। तो इसका एक फॉर्मूला होना चाहिए, फॉर्मूला जरूरी है, नहीं तो ये पूरा टेक्निकल डिटेल याद रखना डिफिकल्ट है। सो दिस पैराग्राफ इट स्टेट्स द टेक्निकल डिटेल्स ऑफ हाउ द पिच एंड नंबर ऑफ डिविजन्स ऑफ अ स्क्रू इज रिलेटेड विथ इट्स लीस्ट काउंट। एंड द फॉर्मूला विच टेल्स द सेम थिंग इन वेरी कंसाइज एंड प्रिसाइज मैनर इज दिस, दिस इज द फॉर्मूला। लीस्ट काउंट इज पिच ऑफ द स्क्रू, जो तुम्हें क्वेश्चन में दिया होगा, आई टोल्ड यू ऑलरेडी, पिच विल बी प्रोवाइडेड टू यू इन द न्यूमेरिकल। पिच तुम्हें प्रोवाइड करेंगे न्यूमेरिकल में, ठीक है, पिच अपॉन नंबर ऑफ डिविजन्स ऑन द सर्कुलर स्केल, पिच अपॉन नंबर ऑफ डिविजन्स ऑन द सर्कुलर स्केल।
पिच पता होगा तुम्हें, नंबर ऑफ डिवीजन ऑन सर्कुलर स्केल भी देंगे वो लोग, या तो तुम्हें वो स्क्रू का पिक्चर देंगे, पिक्चर में तुरंत पता चलेगा इसमें 50 डिवीजन है 100 डिवीजन है, और पिच तुम्हें दिया रहेगा, पिच और नंबर ऑफ डिवीजन को डिवाइड कर लो तो लीस्ट काउंट मिल जाए, पिच अपॉन नंबर ऑफ डिवीजन ऑन द सर्कुलर स्केल। मतलब जब हम सर्कुलर स्केल के एक डिवीजन से रोटेट करते हैं स्क्रू को, तो स्क्रू कितना आगे बढ़ता है, दैट इज इट्स लीस्ट काउंट। उतना मिनिमम डिस्टेंस हम, मिनिमम लेंथ हम मेजर कर सकते हैं उस स्क्रू से मैक्सिमम एक्यूरेसी के साथ। सो लीस्ट काउंट ऑफ द स्क्रू कैन बी ऑब्टेन बाय डिवाइडिंग द पिच बाय द टोटल नंबर ऑफ डिवीजन ऑन सर्कुलर स्केल। इसको याद रखना, ठीक है? अब मैं तुम्हें पूछता हूं, यहां पे तुम अपने आप को पूछो, तुम्हें वर्नियर स्केल का, सॉरी वर्नियर कैलिपर्स का पिच का फॉर्मूला पता है क्या, याद है क्या? आई एम सॉरी, पिच बोल रहा हूं मैं, वर्नियर कैलिपर्स का लीस्ट काउंट का फॉर्मूला पता है क्या तुम्हें, याद है? बताऊं तो लीस्ट काउंट ऑफ वर्नियर कैलिपर्स इज वैल्यू वैल्यू ऑफ वन मेन स्केल डिवीजन अपॉन नंबर ऑफ डिवीजन ऑन वर्नियर स्केल, सॉरी नंबर ऑफ डिवीजन ऑन वर्नियर स्केल। ठीक है, ये किसका है फॉर्मूला, लीस्ट काउंट किसका लीस्ट काउंट है, ये है वर्नियर कैलिपर का। और स्क्रू गेज का लीस्ट काउंट क्या है, पिच अपॉन नंबर ऑफ डिवीजन ऑन सर्कुलर स्केल, पिच अपॉन नंबर ऑफ डिवीजन ऑन सर्कुलर स्केल। ठीक है, तो डिनोमिनेटर दोनों का देखोगे ना वो सेम ही है, नंबर ऑफ डिवीजन ऑन वर्नियर स्केल ले लो या नंबर ऑफ डिवीजन ऑन सर्कुलर स्केल, सर्कुलर स्केल वर्नियर स्केल ही होती है। ठीक है, और न्यूमरेटर देखोगे वो भी सेम है, तो न्यूमरेटर क्या है उसमें, वैल्यू ऑफ वन मेन स्केल डिवीजन, और यहां पे क्या है, पिच, पिच भी वही है, वैल्यू ऑफ वन मेन स्केल डिवीजन ही है। मेन स्केल डिवीजन सर्कुलर सॉरी स्क्रू गेज में क्या होता है मैं तुम्हें बताता हूँ, तुम्हें यहाँ पे ये दिख रहा है, ये एक डिवीजन दिख रहा है ये, और ये वाला डिवीजन, जब तुम इसको पूरा एक रोटेशन घुमाओगे तो ये स्क्रू एक डिवीजन से आगे बढ़ेगा, सो दैट इज व्हाट वैल्यू ऑफ वन मेन स्केल डिवीजन, और वही उसकी पिच भी है। मतलब ये पिच, ये स्क्रू के थ्रेड के बीच का जो डिस्टेंस है और ये दोनों डिविजन्स के बीच का जो डिस्टेंस है वो सेम है, राइट? तो रिलेट हो गया दोनों फॉर्मूले, वर्नियर कैलिपर्स का लीस्ट काउंट क्या है, वैल्यू ऑफ वन मेन स्केल डिवीजन अपॉन नंबर ऑफ डिवीजन ऑन वर्नियर स्केल, और स्क्रू गेज का लीस्ट काउंट का फॉर्मूला है पिच अपॉन नंबर ऑफ डिवीजन ऑन सर्कुलर स्केल। तो दोनों अलग अलग नहीं है डिवाइसेस, ये एक ही प्रिंसिपल पे काम करते हैं, सिर्फ स्क्रू गेज में स्क्रू एक एड ऑन हो गया, वर्नियर कैलिपर्स में हम सिर्फ स्लाइड करते हैं। ठीक है, बाकी प्रिंसिपल सेम है। चलो एक एग्जाम्पल देखते हैं, यहाँ पे क्या क्या दिया है देखो, इफ अ स्क्रू मूव्स बाय 1 mm इन वन रोटेशन, बताओ क्या है ये, इफ अ स्क्रू मूव्स बाय 1 mm इन वन रोटेशन का मतलब क्या है, पिच है, पिच पिच कितना है 1 mm, एंड सर्कुलर स्केल हैज 50 डिवीजन, ठीक है, डिवीजन ऑन सर्कुलर स्केल कितना है 50, लीस्ट काउंट हम लोग ढूंढ सकते हैं इसमें, लीस्ट काउंट क्या है, पिच अपॉन नंबर ऑफ डिवीजन ऑन सर्कुलर स्केल 50, 1/50 कितना होता है, इंटू 2/2 कर दो, सो 2/100 दैट इज 0.02 मिलीमीटर। क्यों मिलीमीटर, क्योंकि पिच मिलीमीटर में है तो लीस्ट काउंट भी मिलीमीटर में आएगा। अच्छा इसको सेंटीमीटर में कन्वर्ट करो, 0.002 सेंटीमीटर, ये हो गया लीस्ट काउंट। तो इतनी इंफॉर्मेशन तो तुम्हें देंगे ही देंगे यार न्यूमेरिकल्स में, स्क्रू एक रोटेशन में कितना डिस्टेंस मूव करता है वो देंगे, दैट इज द पिच, एंड हाउ मेनी डिविजन्स आर देयर ऑन द सर्कुलर स्केल वो भी देंगे, दोनों को डिवाइड कर दो पिच अपॉन नंबर ऑफ डिविजन ऑन सर्कुलर स्केल, तुम्हें क्या मिलेगा लीस्ट काउंट। ठीक है, इजी है, चेक करो, बिल्कुल सही, बिल्कुल परफेक्ट। सेकेंड एग्जाम्पल देखो, इफ अ स्क्रू मूव्स बाय 1 mm इन टू रोटेशन, हो, कहानी में ट्विस्ट आ गया है, इफ अ स्क्रू मूव्स बाय 1 mm इन टू रोटेशन,
अगर एक स्क्रू 1 mm टू रोटेशंस में कन्वर्ट कवर करता है तो वो 1 rotations में कितना डिस्टेंस कवर करेगा, पहले तो वो ढूंढना पड़ेगा ना, क्योंकि द डिस्टेंस कवर्ड इन 1 rotation इज द पिच. तो कैसे निकालेंगे ये, 1 × 1/2 दैट इज 1/2 दैट इज 0.5. क्या है ये 0.5? 0.5 mm है उसकी पिच, 0.5 mm है पिच. और क्या बोलता है यहां पे, सर्कुलर स्केल पे 50 डिविजन्स है, ठीक है, 50 डिविजन ऑन सर्कुलर स्केल. चलो लीस्ट काउंट निकालते हैं, तो लीस्ट काउंट इज इक्वल टू पिच जो है 0.5 mm और नंबर ऑफ डिविजन ऑन सर्कुलर स्केल जो है 50. तो ये हो जाएगा 5/500 दैट इज 1/100 दैट इज 0.01 mm. mm क्यों, क्योंकि पिच mm में, तो लीस्ट काउंट भी mm में, सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दो, चलो 0.001 सेंटीमीटर. इसका लीस्ट काउंट आया 0.001 सेंटीमीटर. अब तुम मुझे बताओ इसका लीस्ट काउंट है 0.001 सेंटीमीटर, ये वाला ज्यादा एक्यूरेट है या पहले वाला ज्यादा एक्यूरेट था? ऑफ कोर्स ये वाला ज्यादा एक्यूरेट है, क्योंकि इसका लीस्ट काउंट कम है, इसका लीस्ट काउंट ज्यादा है. कैसे पता चला ये, और एक तरीका है इसका, इसमें पिच 1 mm है, 50 डिविजन इसमें भी है, लेकिन ये जो दूसरा वाला एग्जांपल दिया उसमें पिच कितनी है, 0.5 mm. पिच छोटी हो गई, इसका मतलब लीस्ट काउंट भी छोटा, मतलब एक्यूरेसी ज्यादा. चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट इधर दिया हुआ है, इफ अ स्क्रू मूव्स बाय 1 mm इन टू रोटेशन, 1 mm टू रोटेशन वापस आया है, ठीक है, 1 mm टू रोटेशन मतलब पिच कितनी हो गई, 0.5 mm, एक रोटेशन में आधा mm कवर करेगा, दो रोटेशन में 1 mm, ठीक है, एंड सर्कुलर स्केल इज 500 डिविजन, तो लीस्ट काउंट हो गया 0.5/500 दैट इज 5/5000, ठीक है, डेसिमल पॉइंट हटा दिया, दैट इज 1/1000 दैट इज 0.0001. सही है, नहीं है, नहीं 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 गलत, दैट इज 0.001 mm विच इज 0.0001 सेंटीमीटर. ये हो गया इसका लीस्ट काउंट, और ज्यादा एक्यूरेट. एक्यूरेट क्यों है ये इतना, ये 1 micrometer जितना होता है, जो हमने पहले ही देखा था एग्जाम्पल. अच्छा ये एक्यूरेट क्यों है इतना, क्योंकि अब सर्कुलर स्केल पे डिविजन्स बढ़ गए, ज्यादा ज्यादा डिविजन डाल दोगे सर्कुलर स्केल पे तो ज्यादा एक्यूरेसी हो जाएगी, राइट. देखो यहां पे फिर से बोल रहे हैं लोग, यूजुअली द पिच ऑफ द स्क्रू गेज 1 mm होता है और 100 डिविजन होते हैं सर्कुलर स्केल में, ऐसे न्यूमेरिकल आने वाला है. सो लीस्ट काउंट ये स्क्रू गेज का हो जाएगा 0.01 mm या फिर 0.001 सेंटीमीटर. द लीस्ट काउंट ऑफ अ स्क्रू गेज कैन बी इंक्रीज्ड बाय इंक्रीजिंग द टोटल नंबर ऑफ डिविजन ऑन द सर्कुलर स्केल. लीस्ट काउंट इंक्रीज मतलब क्या पता है, लीस्ट काउंट इंक्रीज मतलब वो बोल रहे हैं ज्यादा एक्यूरेसी इंक्रीज करने के लिए, एक्यूरेसी इंक्रीज करने के लिए. इफ अ स्क्रू गेज हैज लीस्ट काउंट ऑफ 0.001 mm और 1 micrometer, दिस कैन बी ऑब्टेन्ड इफ द पिच ऑफ द स्क्रू गेज इज 0.5 mm एंड द नंबर ऑफ डिविजन ऑन सर्कुलर स्केल इज 500. इसको माइक्रोमीटर स्क्रू गेज बोलते हैं हम लोग, जिसका लीस्ट काउंट 1 micrometer है. ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट्स में यूज होता है, माइक्रोस्कोप, टेलीस्कोप. चलो कैसे, प्रोसीजर क्या है, कैसे हम लोग एक मेजरमेंट ले सकते हैं स्क्रू गेज से. पहले तो स्क्रू गेज का पिच डिटरमाइन कर लो, फिर लीस्ट काउंट ढूंढ लो, हमने पता लगाया लीस्ट काउंट कैसे ढूंढते हैं. पिच डिटरमाइन करो मतलब क्या, ये प्रैक्टिकल सिचुएशन की बात कर रहे हैं, तुम्हें टेक्स्ट बुक में और एग्जाम में पिच डिटरमाइन नहीं करना पड़ेगा, वो तो देंगे. लीस्ट काउंट तुम्हें ढूंढना पड़ेगा, लीस्ट काउंट इज पिच अपॉन नंबर ऑफ डिविजन ऑन सर्कुलर स्केल. फिर रैचेट को एंटी क्लॉकवाइज घुमाओ तो गैप बढ़ जाएगा एनविल और स्पिंडल के बीच में. अब वायर को जिसका डायमीटर में मेजर करना है, ऑब्जेक्ट को रख दो वो गैप में और रैचेट को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घुमाओ, स्क्रू पास आएगा और एनविल और स्पिंडल के बीच में ऑब्जेक्ट जेंटली होल्ड हो जाएगा. रैचेट को घुमाना है, हेड को नहीं घुमाना, सर्कुलर स्केल को नहीं घुमाना डायरेक्टली, थिम्बल को नहीं घुमाना, नहीं तो क्या होगा, स्क्रू में वेयर एंड टेयर हो सकता है ओवर टाइटनिंग से, रैचेट को घुमाना. फिर मेन स्केल रीडिंग को नोट करना है, तो
तो ये मेन स्केल रीडिंग क्या है? मेन स्केल रीडिंग वो डिवीजन है मेन स्केल का जो हमें विजिबल होता है, ठीक है। यहां पे देखो ये वाला मेन स्केल रीडिंग है, ये वाला, क्योंकि ये विजिबल है, ये सारे विजिबल है। लास्ट विजिबल कौन सा है? ये मतलब 5 के बाद 6, 7 और 8, तो 8 mm तुम्हारा मेन स्केल रीडिंग है। तो मेन स्केल रीडिंग को नोट कर लिया, मेन स्केल रीडिंग क्या है? द नंबर ऑफ डिविजन विच इज विजिबल ऑन द मेन स्केल, ठीक है। ओके, अब क्या करेंगे? नोट द nth डिवीजन ऑन सर्कुलर स्केल विच कोइंसाइड्स विद द बेस लाइन ऑफ मेन स्केल। अब तो मैं वापस इधर दिखाता हूं, ये रहा। चलो इसको थोड़ा इरेज मार देंगे हम लोग, चल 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 हट ऑफ। हाँ, अब देखो कि एग्जैक्टली ये जो बेस लाइन है, ये बेस लाइन दिख रही है, ये बेस लाइन के साथ ये सर्कुलर स्केल का कौन सा डिवीजन कोइंसाइड कर रहा है? तो मुझे 5, अगर ये 10, हाँ फिफ्थ डिवीजन मुझे तो लग रहा है, क्योंकि ये 0 है और ये 5 है, तो फिफ्थ डिवीजन एग्जैक्टली कोइंसाइड हो रहा है बेस लाइन के साथ। तो ये हो गया तुम्हारा सर्कुलर स्केल रीडिंग। सर्कुलर स्केल रीडिंग क्या है? सर्कुलर स्केल रीडिंग इज द नंबर ऑफ डिवीजन विच एग्जैक्टली कोइंसाइड्स, नंबर ऑफ डिवीजन ऑफ सर्कुलर स्केल विच एग्जैक्टली कोइंसाइड्स विद द बेस लाइन ऑफ मेन स्केल, ठीक है। तो ये सर्कुलर स्केल रीडिंग आ गया। ऑन मल्टीप्लाइंग दिस nth वैल्यू ऑफ द सर्कुलर स्केल रीडिंग विद लीस्ट काउंट यू गेट द सर्कुलर स्केल रीडिंग। सर्कुलर स्केल रीडिंग क्या है? वो जो नंबर ऑफ डिवीजन था सर्कुलर स्केल वाला जो बेस लाइन से कोइंसाइड कर रहा था, उसको लीस्ट काउंट से मल्टीप्लाई कर दिया। अब ये सर्कुलर स्केल रीडिंग को मेन स्केल रीडिंग के साथ ऐड कर दिया तो तुम्हें ऑब्जर्व्ड रीडिंग मिल जाएगा। चलो इसमें हम लोग ये डायग्राम में थोड़ा सा देखते हैं, ठीक है। अब इसमें पिच 1 mm है, ये दे दिया है, और टोटल नंबर ऑफ डिवीजन ऑन द सर्कुलर स्केल तुम्हें दिया है 100, ठीक है। ये भी वो लोग ने दिया है एग्जाम्पल में, इससे भी क्लियरली लिखेंगे वो लोग न्यूमेरिकल में। सो इतना फिक्र मत करो कि सर इधर तो किधर लिखा नहीं है, डायरेक्टली लीस्ट काउंट लिखा है, ऐसे ही लिखा है तुम्हें समझाने के लिए, ठीक है। एग्जाम्पल देखें उसमें प्रॉपर वो लोग मेंशन करेंगे, डोंट वरी अबाउट इट, हम सॉल्व एग्जाम्पल करने वाले हैं बहुत सारे। ऑल राइट, सो व्हाट इज द लीस्ट काउंट? 0.01 mm. ओके, सो नाउ व्हाट इज द मेन स्केल रीडिंग? द मेन स्केल रीडिंग इज द नंबर ऑफ डिविजन विच इज विजिबल ऑन द मेन स्केल। सो ऑन मेन स्केल आई सी 0, then there is a small gap, right? And then there is one big line, which is basically 1 mm. ये 1 mm है, ठीक है? फिर ये 2 mm है, और 2 mm के बाद एक छोटी लाइन विजिबल है, दैट छोटी लाइन इज 2.5 mm, एंड दैट इज योर मेन स्केल रीडिंग। तो जो जो डिविजन विजिबल है इन द एंड मेन स्केल पे, वो मेन स्केल रीडिंग होता है। अब देखो ध्यान से कि मेन स्केल के साथ कौन सा सर्कुलर स्केल का डिवीजन एग्जैक्टली कोइंसाइड कर रहा है? तो मुझे तो ये वाला डिवीजन कोइंसाइड करता हुआ दिख रहा है, और वो क्या है? 46th डिवीजन। और ये 46th डिवीजन को मैं क्या करूंगा? लीस्ट काउंट से मल्टीप्लाई करूंगा, 0.01, ठीक है। ये क्या हो जाएगा? 0.46। और ये क्या है तुम्हारा? सर्कुलर स्केल रीडिंग। मेन स्केल रीडिंग कितना आया? 2.5 mm। अब ये दोनों को ऐड कर दूंगा मैं, ठीक है। तो दोनों को ऐड करने पे मुझे क्या मिलेगा? 2.5 प्लस 0.46, तो ये हो जाएगा 2.96 mm, या फिर 0.296 सेंटीमीटर। थर्ड प्लेस ऑफ डेसिमल ऑफ अ सेंटीमीटर तक हमने कैलकुलेट किया, 2.96 या 0.296। चेक करते हैं, ये 2.96 या 0.296, समझ में आया? चेक कर लो एक बार, पॉज करके वीडियो चेक कर लो। ठीक है, जीरो एरर। अब स्क्रू गेज में भी जीरो एरर होता है, उसको भी पढ़ना पड़ेगा, देखते हैं इसको। सो इफ द जीरो मार्क ऑफ द सर्कुलर स्केल कोइंसाइड्स विद द बेस लाइन ऑफ द मेन स्केल,
When the spindle of the screw is in contact with the anvil, then the instrument is said to be free from zero error. तो free from zero error क्या होता है यहाँ पे देखो. So ये main scale है. Main scale की ये baseline है, ठीक है. ये baseline के साथ circular scale का zero वाला line ये exactly coincide कर रहा है. और ये कब हो रहा है? When द स्पिंडल ऑफ द स्क्रू इज इन कॉन्टैक्ट विद द एनविल. जब स्पिंडल और कॉन्टैक्ट एक दूसरे के स्पिंडल और एनविल एक दूसरे के साथ कॉन्टैक्ट में होते हैं, एंड देन इफ द सर्क्यूलर स्केल जीरो ऑफ द सर्क्यूलर स्केल इज इन कॉन्टैक्ट विद द बेस लाइन ऑफ द मेन स्केल, देन द स्क्रू गेज इज सेट टू बी फ्री फ्रॉम जीरो एरर. इसको हम लोग वो वाले एनिमेशन में भी देख सकते हैं. इसको पूरा क्लोज कर देते हैं. एनविल और स्पिंडल को साथ में लेके आते हैं, ठीक है. और यस, अब दिख रहा है तुम्हें बेस लाइन दिख रहा है? ये वाला बेस लाइन है. दिस इज द बेस लाइन. और ये क्या है? व्हाट इज दिस? This is the zero of circular scale. Zero of circular scale and the baseline are in exactly one line. मतलब coincide कर रहे हैं. And what is happening over here? Over here you can say the anvil and the spindle are in contact with each other. उनके बीच में कोई gap नहीं है. मतलब इससे ज्यादा तुम दोनों को पास में नहीं ला सकते. Completely close हो गया, ठीक है. ये open हो गया, ठीक है. और ये मैंने इसको क्लोज किया, देखो एग्जैक्टली वो जीरो सर्कुलर स्केल का और बेस लाइन मेन स्केल का वो एक ही लाइन में आ गए. मींस दे आर कोइंसाइडिंग विद ईच अदर. दैट मींस दिस स्क्रू गेज इज फ्री फ्रॉम जीरो एरर. लेकिन क्या ऐसा हमेशा होता है? नहीं. समटाइम्स ड्यू टू मैकेनिकल और इंस्ट्रूमेंटल एरर the zero mark of a circular scale is either below or above the baseline of the main scale when the spindle and anvil are in contact, and then the screw gauge is said to have zero error. For the measurement of true values, the zero error must be taken into account. Agar tumhe accurate measurement karna hai, even though tumhare instrument mein, maine bataya tha last time, kuch log rough use karte hain instrument ko, so even though if your instrument has got some zero error due to some rough use, you can still use that instrument and take zero error into account and get the accurate measurement of your reading. Okay, so how to find out what kind of zero error your instrument has? For that, try to understand what are the types of zero error. There are two types of zero error: positive zero error and negative zero error. Positive zero error is the error where the zero mark of the circular scale is below the baseline of main scale. Circular scale का zero baseline के नीचे या below होता है. इसको बोलते हैं positive zero error. On bringing the spindle and anvil in contact with each other, and this zero error is said to be positive. To calculate the error, first find out the division on the circular scale that coincides with the baseline. अब जीरो तो कोइंसाइड नहीं कर रहा है सर्कुलर स्केल का बेस लाइन के साथ, तो कौन सा डिवीजन कोइंसाइड कर रहा है? तुम्हें पहले वो फाइंड आउट करना है. अब वो डिवीजन के साथ तुम्हें लीस्ट काउंट को मल्टीप्लाई करना है, ठीक है. और वही तुम्हारी पॉजिटिव जीरो एरर होगी. एक एग्जांपल लेते हैं. सपोज ये, अब मैंने स्पिंडल और एनविल को एक साथ लेके आया है. यहाँ पे ध्यान दो, स्पिंडल और एनविल को एक साथ लाने पे मुझे दिख रहा है कि जीरो सर्कुलर स्केल का मेन स्केल के जीरो से नीचे है. सर्कुलर स्केल का जीरो मेन स्केल के जीरो से बिलो है. इसका मतलब पॉजिटिव जीरो एरर. तो अब मुझे यह देखना है कितना पॉजिटिव जीरो एरर है. सो आई विल फाइंड आउट दैट विच डिवीजन ऑफ द सर्कुलर स्केल इज कोइंसाइडिंग विद द जीरो ऑफ द मेन स्केल. सो आई सी हियर ये कोइंसाइड नहीं कर रहा है, लेकिन ये वाला कोइंसाइड कर रहा है एग्जैक्टली. सो दिस इज विच डिवीजन? सेकेंड डिवीजन. Second division of circular scale is coinciding with the zero of the main scale or baseline of the main scale. So we will take 2 as the nth division and multiply it with the least count, which is 0.001 centimeter, and this plus 0.002 centimeter will be
positive zero error of this instrument. अब इसको करना क्या है, इसका zero error का, इसको अपनी साइन के साथ सब्ट्रैक्ट कर देना है, किस में से, टोटल रीडिंग में से. तो पहले टोटल रीडिंग ले लो, फिर उसमें से ये जीरो एरर को माइनस कर दो अपने साइन के साथ. ठीक है, नेगेटिव जीरो एरर क्या होता है, इफ द जीरो मार्क ऑन द सर्कुलर स्केल, इफ द जीरो मार्क ऑन द सर्कुलर स्केल इज अबाउ द बेस लाइन ऑफ द मेन स्केल, अगर सर्कुलर स्केल का जीरो मार्क बेस लाइन के ऊपर है जब स्पिंडल और एनविल को साथ में लाते हैं, तो फिर वो इंस्ट्रूमेंट में नेगेटिव जीरो एरर होता है. तो पहले नेगेटिव जीरो एरर ढूंढते कैसे है, ये देखो मैं तुम्हें बताता हूं. यहां पे सर्कुलर स्केल का जीरो मेन स्केल के जीरो से ऊपर है. ठीक है, तो अब मुझे ये पता लगाना है कि कौन सा डिवीजन कोइंसाइड कर रहा है. तो यहां पे मैंने पता लगाया कि ये जो ये वाला डिवीजन है, कौन सा डिवीजन है ये, 96th डिवीजन. 96 कैसे पता चला, देखो ये 95 है, उसके बाद 96, 97, 98, 99 और ये जीरो, मतलब 100 डिवीजन हो गए टोटल. तो 96th डिवीजन कोइंसाइड कर रहा है. तो पहले तुम्हें एन ढूंढना है, एन कितना है, 96. अब एन को टोटल नंबर ऑफ डिवीजन में से माइनस करना है, मतलब 100 माइनस एन ढूंढना है. तो 100 माइनस 96 कितना हो जाएगा, हो जाएगा 4. अब 4 को तुम्हें लीस्ट काउंट से मल्टीप्लाई करना है. लीस्ट काउंट कितना है इसका, सपोज 0.001 सेंटीमीटर. अब इसके आगे माइनस साइन लगानी है, सो माइनस 0.004 सेंटीमीटर. ये हो गया तुम्हारा जीरो एरर, नेगेटिव जीरो एरर. और इसको क्या करना है, अपनी साइन के साथ सब्ट्रैक्ट कर देना है ऑब्जर्व्ड रीडिंग में से. ठीक है, तो एग्जांपल देखते हैं हम लोग ने सही किया है कि नहीं. देखो सबसे पहले इसको 100 में से माइनस किया nth डिजिट को, और फिर उसको लीस्ट काउंट के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, तो वी गॉट आर जीरो एरर विद द नेगेटिव साइन ऑन इट. ठीक है, अब क्या करना है, करेक्शन कैसे करना है, वी हैव टू फाइंड द ट्रू रीडिंग. ट्रू रीडिंग इज फाउंड बाय subtracting the zero error with its sign from the observed reading. ठीक है, इसको हम लोग एक example से देखेंगे. और एक type का error होता है, backlash error. Backlash error क्या होता है, कभी कभी ऐसा होता है कि on the time of reversing of rotation of the thimble, the tip of the screw does not start moving in the opposite direction at once due to some wear and tear of the threads of the screw. मतलब कभी कभी ऐसा rough use करते हैं कुछ लोग, तो ये थ्रेड्स में वेयर एंड टेयर क्रिएट होता है. ठीक है, ज़्यादा टाइट कर दिया, ज़्यादा जल्दी घुमा दिया. ठीक है, उसको तुमने मेंटेन नहीं किया, स्क्रू गेज को ऑयलिंग नहीं किया उसका, तो उसमें कभी कभी रस्ट लग जाता है और वेयर एंड टेयर क्रिएट होता है. वेयर एंड टेयर की वजह से तुम्हारा जो रोटेशन ऑफ स्क्रू और उसका मूवमेंट है वो इफेक्ट होता है. सो व्हाट हैपेंस इज, if you rotate the screw in forward direction, it goes forward. But suddenly, if you rotate it in backward direction, the screw, the tip of the screw does not move at once in the opposite direction. एकदम से पीछे नहीं आता rotate, reverse direction में rotate करने से. So, ये error से तुम्हारा जो measurement है वो गलत हो जाता है. ठीक है? और ये जो error है, उसको backlash error बोलते हैं. Backlash error. To avoid this error, the screw should be rotated in one direction only while taking the measurement. Backlash error क्या होता है? ये question आता है तुमको. The question is there in your exercise as well, that what is a backlash error? So backlash error is a mechanical error of a screw due to wear and tear, in which if the screw is rotated in one direction and then if the direction of rotation of the screw is reversed, the tip of the screw does not move at once in the opposite direction. Due to which there is an error in the measurement, which is known as backlash error. How to avoid it? To avoid this, the screw should be rotated in one direction only while taking the measurement. If it is required to change the direction of rotation of the screw, then it should not be changed at once. Opposite direction mein screw ko ekdam se nahi ghumana chahiye. Instead, the screw should be still moved further, stop the screw there for a while and then rotate it in the reverse direction. Screw ko aage leke jao. और आगे लेके जाओ, अगर तुम्हें उसको पीछे लाना है तो थोड़ी देर रुक जाओ, स्क्रू को सेटल होने दो अपने थ्रेड्स में और फिर धीरे धीरे उसको रिवर्स डायरेक्शन में लेके आओ, एट वंस मत घुमाओ. ठीक है, यही इसका तरीका है. तुम्हारी बुक में भी एग्जैक्ट सेम वर्ड्स लिखे हैं. ठीक है, तो ये हो गया तुम्हारा बैकलैश एरर. अब स्क्रू गेज पूरा खत्म हो चुका है. ठीक है, मेजरमेंट ऑफ टाइम है, सिंपल पेंडुलम और बहुत सारी चीजें हैं, बट उससे पहले
मुझे इसके न्यूमेरिकल्स दिखाने हैं तुम्हें, स्क्रू गेज के न्यूमेरिकल्स, सॉल्ड एग्जांपल्स। एक बार वो कर लेते हैं थोड़ा कॉन्फिडेंस आ जाएगा तुमको स्क्रू गेज के ऊपर। ये देखो ये कुछ सॉल्ड एग्जांपल हमने किए हुए थे, ठीक है? चलो आ गया स्क्रू गेज का सॉल्ड एग्जांपल, देख लेते हैं एक बार। फिर तुम्हें मैं आज होमवर्क दे देता हूँ, वर्नियर कैलिपर और स्क्रू गेज पूरा होमवर्क मैं आज ही दे दूंगा, और फिर टाइम मेजरमेंट ऑफ टाइम के लिए एक और एक नया वीडियो बनाएंगे। बिकॉज ये सारे टॉपिक्स बहुत ही लेंदी है, इनको ज्यादा टाइम चाहिए पूरा खत्म करने के लिए। चलो, विच ऑफ द फॉलोइंग इज मोर प्रिसाइज डिवाइस फॉर मेजरिंग लेंथ? अ वर्नियर कैलिपर्स विद 20 डिवीजन ऑन स्लाइडिंग स्केल, स्लाइडिंग स्केल मतलब वर्नियर स्केल, एंड अ स्क्रू गेज ऑफ पिच 1 mm एंड डिवीजन ऑफ एंड 100 डिवीजन ऑन सर्कुलर स्केल। चलो पता लगाते हैं। अब देखो, एक वर्नियर कैलिपर है, ठीक है? वर्नियर कैलिपर की मेन स्केल पे हमेशा जो स्मॉलेस्ट, जो लीस्ट काउंट होता है मेन स्केल का, वो 1 mm होता है। तो इसका लीस्ट काउंट, आई एम सॉरी, जो वैल्यू ऑफ 1 मेन स्केल डिवीजन होता है वर्नियर कैलिपर का, वो हमेशा 1 mm होता है। तो पहले वर्नियर कैलिपर का लीस्ट काउंट निकालते हैं। लीस्ट काउंट ऑफ वर्नियर कैलिपर, लीस्ट काउंट निकालेंगे तो ही पता चलेगा कौन सा ज्यादा एक्यूरेट प्रिसाइज है। तो लीस्ट काउंट इज वैल्यू ऑफ 1 मेन स्केल डिवीजन अपॉन टोटल डिविजन्स ऑन स्लाइडिंग स्केल, दैट इज वर्नियर स्केल, ठीक है? वैल्यू ऑफ 1 मेन स्केल डिवीजन, वैल्यू ऑफ 1 मेन स्केल डिवीजन कितना है यहाँ पे? 1 mm, किस पे? वर्नियर कैलिपर पे। और टोटल डिविजन्स कितने हैं? 20। दोनों को 5 से मल्टीप्लाई करते हैं तो विल गेट 5/100 mm। तो कितना हो जाएगा लीस्ट काउंट? 0.05 mm या फिर 0.005 सेंटीमीटर। ये हो गया लीस्ट काउंट किसका? वर्नियर कैलिपर का। अब स्क्रू गेज का लीस्ट काउंट ढूंढते हैं। लीस्ट काउंट ऑफ स्क्रू गेज, लीस्ट काउंट ऑफ स्क्रू गेज क्या है? लीस्ट काउंट ऑफ स्क्रू गेज, पिच अपॉन टोटल डिवीजन ऑन ऑफ सर्कुलर स्केल, ठीक है? तो पिच क्या है? स्क्रू गेज का पिच कितना होता है? स्क्रू गेज का पिच होता है 1 mm, ये दिया हुआ है यहाँ पे एक्चुअली। और टोटल डिवीजन ऑन सर्कुलर स्केल कितना है? 100। तो कितना हो गया? 0.01 mm, विच इज इक्वल टू 0.001 सेंटीमीटर। बताओ कौन ज्यादा एक्यूरेट है, कौन सा इंस्ट्रूमेंट ज्यादा एक्यूरेट रीडिंग देगा? 0.05 mm वाले लीस्ट काउंट वाला वर्नियर कैलिपर या 0.01 mm लीस्ट काउंट वाला स्क्रू गेज? कौन सा कम है इसमें से? ऑफ कोर्स ये कम है, 0.01 mm कम है 0.05 mm से। तो लीस्ट, सिंस लीस्ट काउंट ऑफ स्क्रू गेज इज लेसर, दैट्स व्हाई इट इज मोर एक्यूरेट, ठीक है? लेट्स चेक द आंसर। लीस्ट काउंट ऑफ वर्नियर कैलिपर और स्क्रू गेज, सिंस लीस्ट काउंट ऑफ स्क्रू गेज इज स्मॉलर, दैट्स व्हाई इट इज मोर प्रिसाइज इंस्ट्रूमेंट फॉर मेजरिंग लेंथ, करेक्ट? नेक्स्ट क्वेश्चन। A student was asked to measure the thickness of a sheet of paper. The diagram shows the reading on a micrometer when he measured the thickness of the paper. What is the thickness of the paper? Okay, great. सबसे पहले हमें क्या निकालना पड़ेगा? हमें निकालना पड़ेगा least count. So least count is pitch upon नंबर ऑफ डिविजन ऑन सर्क्यूलर स्केल। पिच क्या है? पिच यहां पे है 1 mm। नंबर ऑफ डिविजन ऑन सर्क्यूलर स्केल कितना है? देखो यहां पे सर्क्यूलर स्केल पे मुझे 0 दिख रहा है और यहां पे नीचे 45 दिख रहा है, तो 45 के बाद 46, 47, 48, 49 और 50, ठीक है? इंटू 2 अपॉन 2 करेंगे
तो 2/100 हो जाएगा, दैट इज 0.02 mm, 0.02 mm. ये हो गया तुम्हारा लीस्ट काउंट, किसका? स्क्रू गेज का. अब हम लोग मेजरमेंट करेंगे. सो ऑब्जर्व रीडिंग, ऑब्जर्व रीडिंग क्या होगा? मेन स्केल रीडिंग मल्टीप्लाइड बाय सर्कुलर स्केल रीडिंग इनटू लीस्ट काउंट. मेन स्केल रीडिंग क्या है और कितना है? देखो मेन स्केल पे यू सी दिस दीज डिविजन्स, ये 0 है, ये 1 mm है, ये 2 mm. अगर ये नीचे देखोगे तो ये 0.5 mm, फिर 1 mm, फिर 1.5 mm, फिर 2 mm, फिर 2.5 mm, 3 mm, 3.5 mm और ये 4 mm. ठीक है, सो मेन स्केल रीडिंग कितना हो गया? 4 mm मल्टीप्लाइड बाय सर्कुलर स्केल रीडिंग. सर्कुलर स्केल रीडिंग में कौन सा डिवीजन सर्कुलर स्केल का बेस लाइन के साथ कोइंसाइड कर रहा है? तो ये जो डिवीजन है ये 44th डिवीजन है, और इससे लीस्ट काउंट मल्टीप्लाई करेंगे 0.02 आएगा. सो 4 mm प्लस, एक्चुअली बीच में प्लस है, मेरी गलती है यहाँ पे, इट शुड बी एडेड. मेन स्केल रीडिंग प्लस, ठीक है, 4 प्लस 44 इंटू 0.02 इज 0.88, राइट? सो 4.88 mm या फिर 0.488 सेंटीमीटर, ये है थिकनेस ऑफ द पेपर जो मुझे मिल रही है. अभी मेरी कोई यहाँ पे गलती है तो हम लोग पता लगाएंगे, बट यही मेथड है. तो मेथड विच आई शोड यू, पहले लीस्ट काउंट ढूंढो, फिर ऑब्जर्व रीडिंग इज मेन स्केल रीडिंग प्लस सर्कुलर स्केल रीडिंग मल्टीप्लाइड बाई लीस्ट काउंट, और फिर दोनों को ऐड कर दो, हो जाएगा आंसर 4.88 mm. लेट्स चेक. ठीक है, सो मेन स्केल रीडिंग 4 mm, लीस्ट काउंट 0.01 दिया है. हमारा लीस्ट काउंट कितना है? 0.02. क्यों? गलत है, इनकी गलती लग रही है मुझे तो. पिच बताया नहीं है हमको, तो पिच मैंने 1 mm लिया है. अच्छा, पिच 0.5 mm लेके तो आई थिंक हो सकता है. लेट्स चेक, क्योंकि यहाँ पे 0.5 mm दिया हुआ है, कुछ भी लिखा नहीं है, एक्चुअली लिखा होना चाहिए. सो इनकम्प्लीट क्वेश्चन है मेरे हिसाब से. एनीवेज, सो इफ आई टेक द पिच एज 0.5 mm, तो ये हो जाएगा 5/500. ठीक है, यहाँ पे मैं थोड़ा सा चेंजेस कर दूंगा, ये हो जाएगा 10/10. सो ये हो जाएगा 5/100. एक मिनट, थोड़े चेंजेस जरूरी है यहाँ पे. ये चेंज हो जाएगा, ये चेंज हो जाएगा, यहाँ पे ये चेंज हो जाएगा, यहाँ पे ये चेंज हो जाएगा, और यहाँ पे ये चेंज हो जाएगा. चलो चेंज कर देते हैं सब कुछ. सो 0.5/50 इज 5/500. 5/500 दैट इज 0.1/100, तो 0.01 mm. यहाँ पे आ जाएगा 0.01, यहाँ पे आ जाएगा 0.44, और ये आ जाएगा 4.44. 4.44 होना चाहिए आंसर. ठीक है, 4.44 करेक्ट है. तो हमारी गलती कहाँ पे हुई थी? सी वी मेड अ मिस्टेक इन टेकिंग द पिच. पिच हमने यहाँ पे 1 mm ले लिया था, जबकि है 0.5 mm. बट ये मैंने सिर्फ गेस किया है, एक्चुअली थोड़ा सा यहाँ पे यूनिट्स या कुछ लिखना चाहिए mm, तो हमें पता चलेगा कि ये जो पार्ट है दैट इज इक्वल टू 0.5 mm. ठीक है, बट एनीवेज वी नो द मेथड. मिसअंडरस्टैंडिंग मेथड में नहीं हुई, मिसअंडरस्टैंडिंग रीडिंग में हुई. कोरोना गो. ओके, अ स्क्रू गेज हैज 200 डिविजन्स ऑन इट्स सर्कुलर स्केल एंड पिच इज 1 mm. तो पिच दिया है तुमको, पिच कितना है? 1 mm. एंड नंबर ऑफ डिविजन्स ऑन सर्कुलर स्केल दिया है, कितना है? 200. सो लीस्ट काउंट निकल सकता है. लीस्ट काउंट क्या है? पिच अपॉन नंबर ऑफ डिविजन ऑन सर्कुलर स्केल. पिच कितना है? 1 mm अपॉन 200 इंटू 5/5 कर देते हैं. सो 5/1000
दैट इज 0.005 mm, ये हो गया लीस्ट काउंट, या फिर 0.0005 सेंटीमीटर, लीस्ट काउंट निकल गया, ठीक है। इट इज यूज टू फाइंड द डायमीटर ऑफ अ वायर, एक मिनट, ठीक है, और थोड़ा अरेंज कर दूं इसको, वाह मजा आ गया, ये सब करके बहुत मजा आता है, ऑर्गेनाइजिंग मेरा आधा टाइम लाइफ का इसमें जाता है, कैसे मैं चीजों को ऑर्गेनाइज करता रहूं, ये एक बीमारी है, इसको बोलते हैं ओसीडी, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, सो मुझे है वो बीमारी, इट्स अ साइकोलॉजिकल डिसीज विच आई हैव, आई एम वेरी ऑब्सेसिव अबाउट हाउ आई कीप थिंग्स एंड यू नो हाउ थिंग्स शुड लुक लाइक, ऑल्दो अकॉर्डिंग टू अदर्स दे आर स्टिल नॉट एक्यूरेट, बट मेरे को अच्छा लगता है, ठीक है, चलो ये बीमारी के साथ आगे बढ़ते हैं। सो इट इज यूज टू फाइंड द डायमीटर ऑफ अ वायर, इट्स मेन स्केल रीड्स 3 mm, ओके, सो मेन स्केल रीडिंग कितना है 3 mm, एंड द सर्कुलर स्केल कोइंसाइड्स विद द 45th डिवीजन ऑफ सर्कुलर स्केल कोइंसाइड्स विद द बेस लाइन, सो सर्कुलर स्केल रीडिंग कितना है n, कितना है 45, फाइंड द डायमीटर ऑफ द वायर, ओके, सो डायमीटर कितना होगा, डायमीटर होगा मेन स्केल रीडिंग प्लस सर्कुलर स्केल रीडिंग मल्टीप्लाइड बाय लीस्ट काउंट, मेन स्केल रीडिंग कितना है 3 mm, 3 mm प्लस सर्कुलर स्केल रीडिंग कितना है, सर्कुलर स्केल रीडिंग है 45 प्लस लीस्ट काउंट कितना है 0.005, सब कुछ मिलीमीटर में रख रहे हैं इसकी वजह से, ठीक है, सो ये हो जाएगा 3 mm प्लस 45 फाइव ज़ा होता है 225, और यहाँ पे तीन प्लेसेस ऑफ डेसिमल है, सो 0.225 mm ही होगा ये, सो 3.225 mm, ये मेरा आंसर है, गलत भी हो सकता है, आई डोंट नो, 3.225 mm, तुम्हें समझ गया ना, अभी मेथड तो समझ ही गया होगा, पहले पिच ढूंढना है, पिच का फॉर्मूला याद रख लो, पिच निकालने के बाद मेन स्केल रीडिंग, सर्कुलर स्केल रीडिंग एंड सर्कुलर स्केल, ये जैसे ये क्वेश्चन में पूरा क्लियर कट इन्फॉर्मेशन दिया है ना, वैसे ही क्वेश्चन आएंगे तुमको, वो डायग्राम वाला क्वेश्चन उसमें इन्फॉर्मेशन क्लियर नहीं है, दैट्स वाई वी गॉट कन्फ्यूज्ड, ऑलराइट, सो सर्कुलर स्केल रीडिंग को लीस्ट काउंट के साथ मल्टीप्लाई करना है एंड देन यू एड इट विद द मेन स्केल रीडिंग, सो यू गेट द डायमीटर और योर ऑब्जर्व्ड रीडिंग 3.225, लेट्स चेक 3.225, यस, फाइनली करेक्ट आंसर, चलो आगे बढ़ते हैं, पेंडुलम, डायरेक्ट पेंडुलम पे जंप मार दिए, ठीक है, पेंडुलम तो अभी हमने किया है, ठीक है, तो सारे सॉल्व एग्जांपल्स हमने कुछ किए हैं यहाँ पे दो तीन, तो तुम्हें समझ में तो आ ही गया होगा कि कैसे इससे डील करना है वर्नियर कैलिपर और स्क्रू गेज के साथ, ठीक है, मैं तुम्हें अभी ये वीडियो डाल रहा हूँ और एक्सरसाइज डाल रहा हूँ और एक दिन का टाइम दे रहा हूँ, दैट इज आज का दिन, कल सबमिट करो और कल शाम को ही नया वीडियो डालूंगा मैं पेंडुलम वाला, ठीक है, थोड़ा थोड़ा काम ज़्यादा है लेकिन वी हैव टू फिनिश दिस चैप्टर वेरी वेरी फास्ट, मेरा टारगेट क्या था पता है, मुझे दो चैप्टर खत्म करने थे मे में, किसके, फिजिक्स के और दो केमिस्ट्री के भी, हो नहीं सकता, अगर मैं इतने डिटेल में पढ़ाऊंगा नहीं हो सकता, सो प्लीज़ अपने पेरेंट्स से बात करो, बोलो कि जो सिलेबस का स्पीड है ना वो बहुत अच्छा है हमारा बिकॉज हम क्वालिटी पे ध्यान दे रहे हैं, सो इफ़ यू टेल मी और इफ़ योर पेरेंट्स टेल मी कि सर सिलेबस जल्दी जल्दी खत्म करो, नहीं हो सकता है, नहीं होगा, बिल्कुल नहीं हो, बिकॉज मैं क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज करूंगा ही नहीं करूंगा, सिर्फ मुझे तुम बताओ कि तुम्हारा एग्जाम का डेट क्या है, उस हिसाब से मैं तुम्हारा सिलेबस प्रॉपर टेस्ट के साथ डाउट सॉल्विंग के साथ कंप्लीट करूंगा प्रॉपर तरीके से अच्छे से पढ़ा के, बट स्कूल के साथ मैं मैच नहीं कर सकता, स्कूल के साथ मैं रेस नहीं लगा सकता, ठीक है, तुम्हारी स्कूल का जो स्पीड है ना वो फास्ट एंड फ्यूरियस है, विन डीजल है वो लोग सब, और अपन सब नॉर्मल लोग हैं, ठीक है, तो प्लीज़ मेरे को वो रिक्वेस्ट ही मत करना कि सर स्कूल में तो हमारे दो चैप्टर हो गए हैं और क्लास में तो हम पीछे चल रहे हैं तो आप कैसे करने वाले हैं, मैं नहीं करूँगा, कुछ भी हो जाए मैं नहीं करूँगा, ठीक है, मैं अपनी स्पीड पे जाऊँगा, मैं मेरी क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं करूँगा, तुम्हारी स्कूल को जो करना है करने दो, जो करना है,
मैं नहीं करूंगा। ठीक है, आई सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, बाय बाय।